अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सारे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल हुसैन ब्लॉग्स। तो आज की वीडियो में मैं आज की वीडियो होने जा रही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड। तो टॉपिक बताने से पहले मैं आपको बताऊंगा मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और सर बेल आइकन को दबा दें, तो जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यार मेरी वीडियो का टॉपिक ये है कि आज मेरे पास तोते हैं, उन पर मैं ब्लॉग बनाऊँगा। तो ये देखो पीछे उन पर मैं व्लॉग बनाऊंगा। मेरे पीछे का पूरा एक खाली सी जगह है, वहाँ पे तोते मेरे एक पिंजरा, ये पौधे, इन पे मैं व्लॉग बनाऊंगा। तो इन पे मैं बताऊंगा कि आपको क्या ये लेना चाहिए, फ़ायदा कराते हैं या फिर रेट में हिसाब से मेल फीमेल का। पहले मैं सिर्फ आप मेल फीमेल का बताऊंगा, और अगर आप और भी मैं व्लॉग नीचे मुझे इन्फॉर्मेशन है इनके बारे में वो मैं आपको कम बताता रहूँगा आधा वीडियो में। पहले मैं आपको मेल फीमेल पहले मैं आपको तोते दिखाता हूँ, फिर आपसे बात में। तो वैसे में तोते हैं, और ये आप सोच रहे होंगे कि इनका नाम क्या है, कौन से हैं। वह ये ऑस्ट्रेलियन होते हैं, जैसे आपको पता है इनकी पैदावार पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। इनको ऑस्ट्रेलियन पैरट कहते हैं, इनकी पैदावार बहुत ज़्यादा है। तो पहले मैं आपको मेल फीमेल का बताता हूँ। मेल फीमेल का पता चलना इसमें बहुत आसान होता है। आप आराम से इसमें मेल फीमेल पता करके ले सकते हैं। तो चलिए दिखाता हूँ। तो ये जो सामने दिख रहे हैं ये बच्चे हैं, इन्होंने दिए हैं। और मैं आपको दिखाऊँ मेल फीमेल का पता, एक फोकस। तो ये जो तो नहीं रहे, ये जिनकी ब्लू आपको नाक दिखेगी ना, एक मिनट फोकस, जिनकी ब्लू नाक होगी ना वो मेल होंगे, और जिनकी वाइट होगी या ब्राउन होगी वो फीमेल होती हैं। तो ये इनकी पहचान है, इससे आप पता कर सकते हैं। तो मैं आपको एक एग्जांपल में ये पास है, मैं वो दिखा देता हूँ, उससे आप सही आइडिया लगा सकते हैं। तो वो देख लें, वो मैं तेरे तो फोकस नहीं कर रहा। ये देखें, ये तो बच्चे हैं, ये दो बच्चे सामने दिख रहे हैं, ये मटकी वाले किसके हैं, इस मटकी के। तो इसमें मेल फीमेल का मैं आपको आइडिया देता हूँ। वो जो ब्लू नाक वाला है ना, इधर है, ये देखिए ब्लू नाक वाला जो है ना, ये मेल होगा इसका, ये मेल है। और अब मैं आपको मादी भी कोई दिखा देता हूँ, मादी भी मैं दिखाता हूँ आपको। मादी मैं यहाँ से ढूंढूँ तो कौन सी दिखाऊँ, जैसे यही देख लें, इसकी नाक आपको दिखाऊँ थोड़ी सी, या वो अंदर बैठे ना, ये देख लें। एक सेकंड, ये देख लें सामने बैठी है, ये देखो, इसके बाद नाक वाइट है। देखो नाक वाइट है, इसका मेल बैठा है साथ, इसकी नाक देखो वाइट है, देखा ये वाइट है, तो ये फीमेल है, ठीक है ना। तो ये फीमेल हो जाती है जो वाइट। ये मादियाँ 2-2.5 महीने के बाद ये अडल्ट हो जाती है। मेल का भी यही हिसाब है, उनके जोड़े लगते हैं, फिर ये जोड़े लगाते हैं। मैंने बहुत सारे मुझे इंफॉर्मेशन है तभी मैंने ये रखे हैं। तो बस, और ये बच्चे दिख रहे हैं ना, ये 2 बच्चे इसके हैं, और ये जो मादी दिख रही है ना, ये भी इसकी बच्ची थी, बच्चा इसका, लेकिन ये बड़ी होगी, इसने जोड़ा लगा लिया इसके साथ, ये सामने बैठा है। ये देखो, ये दोनों इसके बेटे थे, भाई बहन, बेटे बेटी जो भी कह लो। तो बस आज की वीडियो में मेरे से ये मेल फीमेल का बताना था, और अगर नेक्स्ट वीडियो मैं इन पर बनाऊँगा नेक्स्ट वीडियो। अब आज जैसे सर्दियाँ आने वाली हैं, तो सर्दियों में इनको क्या क्या देना चाहिए जिससे इनकी और अच्छे हो जाएं, सेहत अच्छी रहे मेंटेन। और फूड कौन सा नेक्स्ट वीडियो में शायद इस पर बना लूँ, या नेक्स्ट वीडियो में सर्दियाँ और कौन सा उनको डालें फूड नेचुरल। ये नहीं कि आप बाजरा डालते रहें, जैसे ये है तो हमने वैसे ही रखा हुआ है बाजरा,
बाजरा डालें लेकिन बहुत कम मिकदार में डालें। जैसे हम मिक्स करके दाना डालते हैं, दाना का बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड और सब्सक्राइब कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो को सब्सक्राइब। और अगर आप प्लांट्स पे मुझे देने इन्फॉर्मेशन है, लेकिन ये देखो प्लांट्स में दिखाऊँ, पिंडी लगी हुई दिखाता हूँ। ऐसा कभी अब एप्टाबाद जाए ना, इतनी बड़ी बड़ी वहाँ होती हैं, इतनी ये होती है ग्रोथ का, और अच्छे ख्याल रखेंगे ना तो यही होगी। तो अगर आप ये तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए स्टे ट्यून्ड, और तब तक के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल उज़ैम व्लॉग्स को, और साथ बेल आइकन को दबा दें। जब भी वो नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैंने अब कल व्लॉग किया था, तो जैसे मैंने बताया था कि अब हफ्ते में 2-2 वीडियो भी आ सकती है, तो ध्यान से, बल्कि एक दिन में 2-2 वीडियो भी आ सकती है, ध्यान से। ये मेरे पहले चैनल पे वीडियो है, पहले चैनल पे वीडियो है, तो ये तो आप भी मिल जाएगी शायद आपको अभी। और ये नेक्स्ट वीडियो पे तो स्टूडेंट को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल उज़ैम व्लॉग्स को, और बेल नोटिफिकेशन को दबा दें। मैं दिखूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए टेक केयर और अपने ख्याल रखें बहुत सारा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।